दोस्तों, एक गरीब बुरी औरत को कागज काटने के लिए कैंची नहीं होती है। वह हाथ से ही कागज को काटने लग जाती है। तभी वहाँ पर एक लड़का अचानक से आ जाता है और उसका मजाक बनाते हुए उसके हाथों से कागज को छीन कर फेंक देता है। गरीब बुरी औरत मायूस हो जाती है। यह सब उसकी बेटी को नहीं देखा जाता। वह एक लकड़ी का टुकड़ा लेती है और उस पर अपने हाथों से मार्कर की मदद से लाइनिंग खींचकर अपना कलाकारी दिखाना शुरू कर देती है। दोस्तों, जब तक ये लड़की लकड़ी से कुछ बना रही होती है, तब तक अगर आप हमारे इंडिया से हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप अदर कंट्री से हैं तो वीडियो पर कमेंट कर दें। दोस्तों, वह गरीब बूढ़ी औरत की बेटी काफी समय तक मेहनत करती है। काफी मेहनत करने के बाद लकड़ी से ही कागज को काटने के लिए कैंची बना डाली, जिसे ले जाकर बेटी अपनी प्यारी माँ को दे देती है और माँ उस कैंची को देखकर बेहद ही खुश हो जाती है।